हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। फिर से स्वागत है आप लोग के एक न्यू वीडियो में। इस वीडियो में आप लोग के दो टॉपिक में बात करने वाले हैं। क्या आप लोग भी ब्लूटूथ से गाना सुनते हैं या फिर एयरबड से गाना सुनते हैं? तो आपको ये प्रॉब्लम देखने को तो मिल रही होगी कि एक कान में ज़्यादा सुनाई दे रहा होगा, कम बेसी आवाज़ आता होगा, ज़्यादा कहीं एक में सुनाई देता होगा, किसी में कम सुनाई देता होगा। उस प्रॉब्लम का सॉल्व आप लोग कैसे करोगे? तो आप लोग को आ जाना है सेटिंग में, अपने मोबाइल का ऑन कर लेना है। बताने से पहले आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग के पास पहुंचता रहे। मेरे चैनल का नाम है आशीष कुमार 1.2। तो चलिए, आप लोग के बिना टाइम खोटी के आप लोग के दिखाना चाहते हैं, यानी कि बताना चाहते हैं कि आप लोग कैसे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो में बने रहे लास्ट तक। तो चलिए शुरू करते हैं। आप लोग अपने मोबाइल का सेटिंग में एक्सेसिबिलिटी में आप लोग के आ जाना है, इसको ओपन करना है। आप लोग को ओपन करने के बाद एक्सेसिबिलिटी में ओपन फिर से दोबारा टैप करना है। आप लोग सोच रहे हैं कि यहाँ कहीं भी ऐसा ऑप्शन नहीं है, तो दोस्तों यहीं पे है। आप लोग के तीसरा नंबर में हेयरिंग का ऑप्शन आ रहा होगा, इसमें आप लोग क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मोनो ऑडियो लिखा हुआ है। यहाँ सबसे नीचे आप लोग देख सकते हैं लेफ्ट राइट, इसमें बिंदु लगाया हुआ है। ये बिंदु बीच में रहेगा तो आप लोग को है कि परफेक्ट आवाज़ आएगी। अगर लेफ़्ट के साइड में है तो कम आवाज़ सुनाई देगी, या फिर राइट के साइड में है तो कम आवाज़ सुनाई देगी। तो इसको है कि बीच में ही रहना चाहिए, ये तो ऑटोमेटिक हो जाएगा। आप लोग यहाँ देख सकते हैं मोनो ऑडियो है तो इसको ऑन रहना चाहिए। अगर ये ऑफ है तो आपको है कि एक में ज़्यादा एक में कम आवाज़ आएगी, इसको ऑन कर लेना है, परफेक्ट आवाज़ आएगी। अगर उसके बाद आप लोग के दूसरा आप लोग के दिखा रहे हैं, दूसरा टिप्स क्या है तो वर्जन है। आप लोग यहाँ देख सकते हैं, नीचे स्क्रॉल करके आप लोग देख सकते हैं रिमूव एनिमेशन का ऑप्शन है। ये देखिए मेरा ऑन है, आपको ऐसे ऑफ होगा तो आपको ऑन कर लेना है। इससे आप लोग के ये बेनिफिट है कि आपका मोबाइल लैग कर रहा है, हैंग कर रहा है, तो आपको 50 से 70% तक का है कि आपको सल्यूशन हो जाएगा प्रॉब्लम का। जिस तरह से आपका मोबाइल में कोई ऐप रनिंग कर रहा है तो उसका डाटा क्लियर करते जाएगा, जिससे आपको है कि हैंगिंग प्रॉब्लम आपका है, लैग का प्रॉब्लम है ना, आपको बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद लगा होगा। अगर मेरी वीडियो से थोड़ी सी हेल्प हुई होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, लाइक कमेंट करना ना भूलिएगा। चलिए।